दोस्तों, जब प्लेन आसमान के ऊपर उड़ता है तब दुनिया बिल्कुल अलग लगती है। नीचे सफेद बादलों का समंदर और ऊपर गोल्डन सनलाइट का अमेजिंग व्यू। ये मोमेंट ऐसा लगता है जैसे हम क्लाउड्स के ऊपर ट्रैवल कर रहे हों। स्काई का ये ब्यूटीफुल सीन दिल को एक अलग ही सुकून देता है। अगर आपको भी ऐसे अमेजिंग ट्रैवल व्यूज पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।